गाइस आप देख सकते हो ये चिड़कियों की खाना, इसको बाजरी कहते हैं, इसलिए हम यहाँ रख रहे आज इसको। ये देखते हैं यहाँ पर कौन कितने खाने। हेलो गाइस आप देख सकते हो ये अपनी चिड़िया खाना खा रही है। गाइस देख सकते हो गाइस, आप देख सकते हो ये देख सकते हो गाइस, ये खाना खा रही है इतनी सारी साथ में पूरी है। देख सकते हो गाइस अपना खाना खा रही है। गाइस देखो कितने प्यार से खा रही खाना।